दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो हमारे पास होंडा लीवो आई हुई है। तो इसका हमने हाफ इंजन खोल रखा है, देख सकते हो। ये क्लच प्लेट वगैरह भी नहीं उड़ालेंगे हम इसमें। बाकी इसमें पिस्टन वगैरह भी नहीं उड़ालेंगे। पिस्टन पुराना मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो दोस्तों ये देख सकते हो पुराना पिस्टन है ये पुराना पिस्टन है। धुआं दे रहा था गाड़ी, ज़्यादा ही धुआं दे रहा था, तो हमने न्यू मंगवा लिया सारा सामान। तो इसको हमने गाड़ी कर दिया तैयार, देख सकते हो। फिट हो गया गाड़ी, स्टार्ट वगैरह हमने कर दिया है गाड़ी को। बाकी जिस भाई को जो भी काम करवाना